बहुत समय पहले हरे भरे जंगल में एक नन्हा शेर का बच्चा रहता था जिसका नाम था शेरू। शेरू बहुत जिज्ञासु और बहादुर था। उसके दोस्त थे हंसमुख तोता गोलू, समझदार हिरनी मीना और कभी-कभी उसके साथ खेलते थे छोटे छोटे जानवर। एक दिन शेरू और उसके दोस्त खेलते खेलते जंगल के एक पुराने हिस्से में पहुंचे। वहां उन्हें एक पुराना नक्शा मिला। नक्शे में एक चमकते हुए रत्न का रास्ता बना था जिस पर लिखा था जंगल का दिल। तभी अचानक पास के विशाल पेड़ से आवाज आई। वह जंगल का रक्षक था, पेड़ देवता। उसने कहा, यह रत्न जंगल की जान है। अगर यह गलत हाथों में गया तो पूरा जंगल सूख जाएगा। लेकिन इस रहस्य की खबर केवल शेरू और उसके दोस्तों तक ही नहीं रही। अंधेरे गुफा में छिपकर यह सब सुन रहा था काला जादूगर, उसकी साथी रानी नागिन। दोनों ठान चुके थे कि वे इस रत्न को हासिल करके पूरे जंगल पर राज करेंगे। शेरू, गोलू और मीना ने रत्न को बचाने का निश्चय किया। रास्ते में उनकी मुलाकात हुई शरारती टिंकू बंदर से। शुरुआत में टिंकू ने उनकी राह में शरारतें की, कभी नारियल फेंकना, कभी रास्ता भटकाना, लेकिन धीरे धीरे उसका दिल साफ निकला और वह भी दोस्त बन गया। फिर वे सब एक तेज बहती नदी तक पहुंचे। गोलू ने मजाक करते हुए कहा, भाई मैं तो उड़ जाऊंगा, तुम लोग देख लो। शेरू हंस पड़ा और बोला, गोलू हमें टीम बनकर काम करना है। तब सबने मिलकर पेड़ों की डालों से पुल बनाया और नदी पार की। कुछ देर बाद उनकी मुलाकात हुई बबलू हाथी से, जो भोला था लेकिन बेहद ताकतवर। उसने वादा किया कि वह उनकी मदद करेगा। जैसे जैसे वे आगे बढ़े, काला जादूगर और रानी नागिन उनके रास्ते में जादुई जाल बिछाते गए। कभी आग की दीवार, कभी भूतों का भ्रम, तो कभी जहरीली धुंध। मीना ने अपनी समझदारी से पहेलियां हल की, टिंकू ने चालाकी से जाल तोड़ा और बबलू ने अपनी ताकत से सबको रास्ता दिखाया। गोलू तो हर बार अपनी मजेदार बातें बोलकर सबको हंसा देता। आखिरकार वे रत्न तक पहुंच गए, लेकिन उससे पहले ही काला जादूगर और रानी नागिन वहां आ गए। जादूगर ने अपनी छड़ी घुमाई और जंगल अंधेरे में डूब गया। शेरू गरजा, हम अपने जंगल को कभी तुम्हारे हाथों में नहीं जाने देंगे। भयंकर लड़ाई हुई। गोलू ने जादूगर का ध्यान भटकाया, टिंकू ने नागिन की पूंछ पकड़कर उसे गिराया, मीना और बबलू ने मिलकर जादूगर की छड़ी तोड़ी। अंत में शेरू ने अपनी हिम्मत से रत्न उठाया और पेड़ देवता को सौंप दिया। रत्न जैसे ही अपनी जगह लौटा, जंगल फिर से हरा भरा हो गया। पेड़ देवता ने कहा, तुम सबने साबित कर दिया कि सबसे बड़ा जादू दोस्ती और एकता है। जंगल के सभी जानवर खुशी से नाचने लगे। गोलू गाना गाने लगा, टिंकू ने करतब दिखाए और बबलू ने अपनी दहाड़ से पूरा जंगल गूंजा दिया। शेरू मुस्कुराया और बोला, जब तक हम सब साथ हैं, कोई भी बुरी ताकत हमारे जंगल को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। आखिर में, और इस तरह शेरू और उसके दोस्तों ने अपने जंगल को बचा लिया। Like and subscribe.